नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी फरमाइश। हाँ दोस्तों, आपकी फरमाइश में मैं आज आपकी एक फरमाइश पूरी करने जा रहा हूं। किसी ने मुझसे पूछा है कि रात को जब खर्राटे आते हैं तो उसे किस तरह से कंट्रोल में किया जाए ताकि जो है कोई दूसरा व्यक्ति उससे परेशान ना हो। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी घरेलू उपाय बताऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर आपको खर्राटे बहुत आते हैं या आपके मित्र को या आपकी बाजू में कोई भी सोने वाला उसको खर्राटे बहुत आते हैं, तो कुछ उपायों का आप ध्यान वो कीजिए घर में। मैं जो आपको घरेलू उपाय बता रहा हूँ, पहली बात तो ये कि खूब पानी पीजिए, भरपूर मात्रा में पानी पीजिए, वजन कम करिए, करवट लेकर सोएं, धूम्रपान से बचें, शराब से बचें, नींद की गोली ना खाएं, एक्सरसाइज करें, खूब नमक कम खाएं, ज्यादा तकिया लेकर ना सोएं, शरीर को पूरे आराम के साथ सोएं, भोजन कम मात्रा में लें रात को। दोस्तों, पहला उपाय है भाप लें। हाँ दोस्तों, एक बड़े कटोरे में पानी को गर्म कर लें। अब इसमें 3 से 4 बूंद नीलगिरी का तेल मिला लें और इसे तौलिए से ढककर 10 मिनट तक गहरी सांस लें। नाक में जमा हुआ जो भी धूल वूल है सब निकल जाएगा रात को सोने से पहले। ये पहला उपाय है। अगला उपाय है जैतून का तेल। हाँ दोस्तों, ये है जैतून का तेल। देखिए, तो जैतून का तेल आप जो आधा चम्मच रात को सोने से पहले लीजिए, इससे आपको बहुत फायदा होगा। और अगर आप चाहें तो आधा चम्मच जैतून का तेल और आधा चम्मच शहद, ये दोनों मिलाकर ले सकते हैं, ये भी बहुत फायदेमंद है। तो अगला उपाय है लहसुन। हाँ दोस्तों, लहसुन है। लहसुन को आपको जो है राई के तेल में एकदम गर्म करना है और उसके बाद ये जो तेल बन जाए, इस तेल को छाती में रात को सोने से पहले अच्छी से लगा ले, नाक के आसपास लगा ले, रगड़ के और सो जाए। इससे खर्राटे बंद हो जाएंगे। तो दोस्तों, अगला उपाय है घी। हाँ दोस्तों, ये है घी। तो घी को गर्म करना है और रात को सोने से पहले अपने नाक में जो है 2 से 3 बूंद डालना है रात को सोने से पहले। तो इससे आपके खर्राटे आना बंद हो जाएंगे। तो दोस्तों, अगला उपाय है हल्दी। हाँ दोस्तों, अगला उपाय है हल्दी। हल्दी को करना क्या है हमें, दूध। हाँ दोस्तों, दूध के गर्म करके इसमें 2 चम्मच हल्दी डालें और रात को सोने से पहले इसे लें, तो आपको जो है खर्राटे जो है आना बंद हो जाएंगे। तो आइए मैं आपको अगला उपाय बताता हूं। दोस्तों, अगर आपके पास शहद हो तो ये शहद भी आप ले सकते हैं। दिन में 2 से 3 चम्मच आप कभी ले लीजिए, इससे आपके खर्राटे आना बंद हो जाएंगे। दोस्तों, अगला उपाय है इलायची। हाँ दोस्तों, इलायची का पाउडर रात को सोने से आधा घंटा पहले गर्म पानी के साथ इस इलायची पाउडर का आधा चम्मच लें, तो इससे धीरे धीरे खर्राटे आना कम हो जाएगा। दोस्तों, कभी भी सोते समय ज़्यादा तकिया ना ले। तकिया जो है उसकी जो है सिर्फ एक तकिया ले अगर आवश्यकता है तो, क्योंकि ज़्यादा तकिया लेने से भी जो है सोने में दिक्कत आती है। और करवट बदल बदल कर सोएं, इससे जो है आपको खर्राटे आना जो है बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, खर्राटे से संबंधित ये जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने मित्र प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।